आपने कभी यह सोचा है कि फूंकने के बाद इतनी खांसी क्यों आती है? अब यह मत सोचना कि यह मैं क्यों पूछ रहा हूँ। तो दरअसल हमारी रेस्पिरेटरी सिस्टम यानी सांस की नलियां, ट्रैकिया और ब्रोंकुलर और छोटे छोटे बाल जैसी चीजें जिसे सीलिया कहते हैं उससे ढकी होती है। म्यूकस हमारा सुपर हीरो है जो धूल, कीटाणु जैसे हानिकारक चीजों को फंसा है और सीलिया उन चीजों को बाहर निकाल देती है। लेकिन जब कोई इंसान फूंकतायन केमिकल्स अपने अंदर खींचता है, ये केमिकल्स हमारे सीलिया को या तो डैमेज कर देते हैं या तो अधमरा कर देते हैं और नतीजा वो हानिकारक चीजें फंसी रह जाती हैं और उन चीजों को बाहर निकालने के लिए हमारा शरीर खांसी का हल्ला मचाता है।